नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल आयुर्वेद ज्ञान पर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ खांसी, चाहे सूखी हो या बलगम वाली या खराश या इन्फेक्शन वायरल हो, उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं बस एक छोटे से नुस्खे से। और वो नुस्खा ये है कि आपको हल्दी लेनी है। हल्दी, पिसी हुई हल्दी हो, अच्छी कंपनी को या फिर खुद पिसाई हो या अच्छी कंपनी की हल्दी हो। आधा चम्मच हल्दी लेनी है और 1 चम्मच शहद। आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद को मिक्स करिए और उसे उंगली से चाट-चाट के खा लीजिए। ध्यान रहे कि उसके आधे घंटे पहले तक और 45 मिनट बाद तक कुछ भी खाया पिया ना जाए। तो इसे आपको 2-3 दिन में पूरा आराम मिल जाएगा, चाहे वो वायरल हो या फिर कोई इन्फेक्शन से आपको गले में खराश हो या खांसी हो। कैसी भी खांसी हो, पुरानी से पुरानी, ठीक हो जाती है इससे। बस एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि उन लोगों को हल्दी सूट नहीं करती है जिनको कोई स्किन प्रॉब्लम है या फिर जिनका लीवर बढ़ा हुआ है या लीवर कमज़ोर है, तो उन लोगों को हल्दी अवॉइड करनी है। लेकिन 3 दिन खाने में उनका भी कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। आप यदि कुछ लोग हल्दी में दूध डालकर पीते हैं, तो वो याद रखें कि जिन लोगों का लीवर ठीक से काम नहीं करता है या एसजीपीटी एसजीओटी बढ़ा हुआ है, उनको रेगुलर नहीं लेना है। लेकिन खांसी के लिए, इन्फेक्शन के लिए 2 से 3 दिन वो भी ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करेगा उनको। लेकिन इसे अपनी आदत में शामिल नहीं करें, रेगुलर नहीं लें। उन लोगों को रेगुलर नहीं लेना है हल्दी कभी, चाहे दूध में हो या हाँ, भोजन में ले सकते हैं क्योंकि बहुत कम मात्रा में होती है। पूरी कढ़ाई में या पूरे कुकर में वो आधा चम्मच होती है। लेकिन आपको रेगुलर 1 चम्मच दूध में मिला के नहीं लेना है। ऐसे आप ये जो खांसी वाला प्रयोग है ये कर सकते हैं। 2-3 दिन आपको आराम मिल जाएगा और आपको इससे नुकसान भी नहीं होगा, मगर इसको अपनी आदत में ना शामिल करें। और जो लोग स्वस्थ हैं वो ले सकते हैं दूध से भी और कैसे भी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद।